हाँ। गेहूं में काम में नहीं आएगा, गेहूं के काम में नहीं आएगा, मक्का और उसमें ये उछलती है ना, लगा दूंगा। चद्दर चाहिए, चद्दर के ऐसा नहीं, एक होली यहाँ करते, एक होली यहाँ चद्दर यहाँ लगा देना, एक होली यहाँ चद्दर यहाँ इतना खुला छोड़, उधर उड़ रहा नहीं होगा, ज़्यादा नहीं होगा। हेलो, वो जाली बना नहीं करना, जाली को निकाल के रखी। तो भट्टा है ये हुआ आइए, मतलब ये जो भट्टी है ना डेली ये भी भाई इसे अमृत बनाना उसको मानना पाया मानना पड़ेगी ना, छोटा मानना ऊपर निकलेगा ना यार, ये डेली मानना पड़ेगी ना। हेलो, कौन कौन ये रखी जाओ डेली तैयार खाली चल रही तो खाला खोल ले, खाली चल जाएगा तो तकलीफ तो नहीं है, तो मोटर खाली चल रही ना, नहीं यूँ भी कभी भैया होगा ना। अब वो मशीनों में क्या होता है कि जैसे खाली का भी अगर खत्म हो गया, अगर आपने प्रेस नहीं बोला तो पट्टा जल जाएगा, वो दिन भर खाली चला वो उसको प्रॉब्लम ये होती है। अब अगर ये जरा सा भी गेहूँ खाली हो गया है या काला रूप गया तो वो पट्टा जल जाएगा, काला पड़ेगा।
पड़ती पूरी मशीन काटना पड़ता है नीचे वाला। इसको लगाना। एक आई पापड़ के क्या पापड़ रोटी की रोटी भी सेम ही रहती है, रोटी भी यही रहती है। यही रहती है। ये कितने की पड़ती है? आपको बढ़िया हो गया उसमें ये इतना बढ़िया निकला, आटा कितना बढ़िया निकलेगा। मैं देखिए आता भारी बहुत ही जाता है। तो गेहूं का आटा सबसे बारीक होगा ना, मक्की का आटा देखना ना आप, ये तो अच्छा है। उससे 15% बारीक ही निकलेगा। हाँ उससे 10% 15% बारीक ही निकलेगा वो। ये ले आना फिर मैं डब्बा ले आना एक और, डब्बा एक और ले आना। नहीं ये मशीन में किसी को दिलवाना है, मुझे तो ये मशीन किससे खरीदना हमारा कैटलॉग में लिखा हुआ है, हाँ यूज करना उस पर लिखा हुआ है। नहीं मेरे पास दूसरो पहले ले जाना मिक्सर ये हमारे से जो रोटी बनती है, अगर खाना बनता है इस समय का खाना पूरा होती है, एक समय का खाना बनता आता है। तो अभी तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम मुझे तो लेडीज को घर के बना के ताकि कुछ प्रॉब्लम ना आ रही है, ये माहौल चल रहा है सबको बना नहीं पा रहा। ये आजकल मशीन ले लो तो ये सारे काम खत्म हो जाएंगे। उनको याद रखना। या तो मैं लेके आ जाऊंगा या उनको भेज दूंगा। भेजो ना, उनको दिखा दूंगा मैं, फ़ोन कर देना। जो गांधीनगर में मशीन लगी ना, 1 घंटे में कितनी जो निकल? गांधीनगर में मशीन लगी आपके समाज में लगी है। अच्छा हाँ, तो ही मैंने बोला आपको जानते हो। नाम बोलिए ना, मेरा जो मशीन चलती है ना, वो मशीन 3 मशीन है, सुबह स्टार्ट होती है, शाम तक रात तक कंटिन्यू चलती है नॉन-स्टॉप। तो इसलिए मैंने बोला कि मतलब ये कंटिन्यू चलेगी तो वो कंटिन्यू चलो। मैं बैठा हूँ ना, आप लोकल के लोकल हो, कहाँ जाऊँगा मैं। कभी भी आपको लगे इसको, आपको आके लेके जाना पड़ेगा आदमी। कभी भी आपको लगे ना मुझे ऐसी कोई दिक्कत है तो आपको आना पड़ेगा, आदमी मैं भेज दूंगा और आपको छोड़ना पड़ेगा। ये मशीनों में ऐसा तो दिक्कत कम आती होगी। ये देखो, और ये ना मोटा हो आटा गया। इससे बारीक निकलेगा। फिर ये तो इसलिए मैंने करवा लिया अभी बारीक, नहीं नहीं, ये तो मतलब मोटा होता है। नहीं हाँ, नहीं, ये तो बहुत बारीक होता ये जैसे मतलब अपना घर में आटा ऐसे ही चलता है गेहूँ का, और आटा इससे बारीक निकलेगा। मैं जैसे चलता रहता हूँ ना, है। जितना गाला वाटी बढ़िया निकला।